औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज हम आपके लिए हुंडई शाज़ोर गाड़ी का रिव्यू लेकर आए हैं। मॉडल वाइज नाज़रीन ये गाड़ी 2008 मॉडल है। तमाम नाज़रीन को वेलकम टू माई चैनल समुद्री मोटर्स। तमाम नाज़रीन से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि तमाम वीडियो अपडेट्स आप नाज़रीन तक बाकायदगी से पहुँचती रहें। तो नाज़रीन, गाड़ी की बाकायदा डिटेल की तरफ आते हैं। जैसा कि आप दोस्त साहब आपको पहले बताया गया है कि आज का रिव्यू हुंडई शाज़ोर गाड़ी का रिव्यू है। सबसे पहले नाज़रीन गाड़ी के कैबिन की बात करते हैं। बाहर से नाज़रीन गाड़ी के कैबिन का फ्रंट भी जेन्युइन है, दरवाजे भी जेन्युइन हैं, सिर्फ और सिर्फ छत शावर है। अंदर से गाड़ी माशाल्लाह मुकम्मल जेन्युइन है। सीटों की पोशिश बिल्कुल साफ़ सुथरी है, डैशबोर्ड बिल्कुल एवन है, छत फर्श हर चीज़ साफ़ सुथरी कंडीशन में है। फ्रंट पे बम्पर भी नाज़रीन लगा हुआ है, जैसा कि आप पहले वीडियो में देख चुके हैं। माशाल्लाह सीटों की पोशिश पे शापर भी चढ़ा हुआ है, माशाल्लाह बड़ी अच्छी कंडीशन में गाड़ी की पोशिश है। उसके बाद मैकेनिकल की तरफ आते हैं तो नाज़रीन इस गाड़ी का जो इंजन है वो बिल्कुल स्टैंडर्ड बाई स्टैंडर्ड कंडीशन में है। माशाल्लाह इंजन की कंडीशन बहुत अच्छी है। गियर की बात की जाए तो नाज़रीन इस गाड़ी का जो गियर है वो बिल्कुल बेआवाज़ है। गियर के बाद नाज़रीन गाड़ी के फ्रेम की बात करते हैं तो फ्रेम गाड़ी का साफ़ सुथरा है, चेसिस नंबर बिल्कुल ओके है, चेसिस नंबर की गारंटी है। कमानी भी माशाल्लाह तगड़ी है, नीचे बड़ा हिस्सा डला हुआ है फैसलाबाद वाला। माशाल्लाह ऑल ओवर मैकेनिकली गाड़ी बिल्कुल स्टैंडर्ड बाई स्टैंडर्ड अच्छी कंडीशन में है। बॉडी की बात की जाए तो नाज़रीन फैसलाबाद वाली बॉडी है, चद्दर लगी हुई है, टॉप के अंदर भी चद्दर लगी हुई है। माशाल्लाह बॉडी की कंडीशन भी अच्छी है। टायर्स की बात की जाए तो चारों टायर नाज़रीन बिल्कुल ब्रांड न्यू 0 मीटर टायर हैं। तमाम टायर बिल्कुल नए कंडीशन में हैं, जैसा कि आप दोस्त देख सकते हैं। माशाल्लाह व्हील कप भी लगे हुए हैं। डॉक्यूमेंट्स वाइज माशाल्लाह गाड़ी बहुत अच्छी है। 2008 मॉडल गाड़ी है नाज़रीन, फैसलाबाद की रजिस्ट्रेशन है। जो भी दोस्त साहब आप इस गाड़ी को ख़रीदना चाहते हों या मज़ीद इन्फॉर्मेशन चाहते हों वो हमारे नंबर पर हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। इंशाल्लाह आपको ये गाड़ी नहायत ही मुनासिब से मुनासिब तर कीमत में मिलेगी। नाज़रीन इस गाड़ी की जो डिमांड है वो तो 25 लाख रुपये मालिक कर रहे हैं, लेकिन कमी बेशी आप अहबाब के साथ हो जाएगी। गाड़ी सिर्फ़ और सिर्फ कैश पर ही अवेलेबल है। जो भी दोस्त अहबाब इस गाड़ी के मतलब मज़ीद कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहते हों हमारे नंबर पर हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। इंशाल्लाह तमाम कमर्शियल गाड़ियाँ नहायत ही मुनासिब कीमत पर आप दोस्त अहबाब अपनी कोई भी कमर्शियल गाड़ी ख़रीदना चाहते हों या फ़रोख्त करना चाहते हों आप दोस्त अहबाब हमारी खिदमत हासिल कर सकते हैं। इंशाल्लाह तमाम कमर्शियल गाड़ियाँ नहायत ही मुनासिब कीमत पर फ़रोख्त और ख़रीद की जाती हैं। समुद्री मोटर शोरूम समुद्री। इस गाड़ी की डिमांड एक दफ़ा फिर से बताते हैं, 25 लाख रुपया है। 2008 मॉडल है, फैसलाबाद रजिस्टर्ड। हमारी वीडियो को देखने का बहुत शुक्रिया। इसी तरह हमारी वीडियोज़ को देखते हैं, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि तमाम वीडियो अपडेट्स नाज़रीन तक बाकायदगी से पहुँचती रहा करें।